डियर स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि कोरोना की वबा ने पूरे मुल्क की, पूरी दुनिया की मईशत को हिला कर रख दिया है। तो इस वक्त पाकिस्तान जो है, इसकी मईशत भी जो है वो पूरी तरह मुतासर हो रही है। अब आगे तकरीबन 10 दिन के बाद गंदम की कटाई का मौसम आ रहा है। तो गंदम की कटाई के हवाले से आपको पता है कि हमारे इन इलाकों में हार्वेस्टर का इस्तेमाल बहुत ही कम किया जाता है। ये काम या तो मालकान ख़ुद करते हैं या फिर मुलाजमिन करते हैं। जब मालकान या मुलाजमिन गंदम की कटाई का अमल शुरू करेंगे तो इनको भी अब कोरोना की वजह से कुछ एहतियाती तदाबीर जो है उनका इस्तेमाल करना पड़ेगा। वो एहतियाती तदाबीर क्या होंगी, क्या होनी चाहिए, उसके लिए मैं ओरिएंटल कॉलेज के स्टूडेंट्स को भी आगाही दे रहा हूँ कि वो अपने इलाकों में लाजमी तौर पे बताएं कि किस तरीके से कोरोना से बचा जा सकता है। जब उन्होंने गंदम की कटाई करनी है तो किन किन हिफाजती इक़दाम जो है उनका लाजमी तौर पे उनको अडाप्ट करने की कोशिश करनी है। तो सबसे पहले तो ये काम करना चाहिए कि मुलाजमीन को हमने मास्क मुहैया करने हैं। तमाम मुलाजमीन के पास मास्क मौजूद हो, मालकान के पास मास्क मौजूद हो। इसके अलावा पानी वो मौजूद हो जिसके पास साबुन भी मौजूद हो, ताकि बार बार वो साबुन के साथ अपने हाथ भी धोएं और साथ में कटाई का अमल भी जारी रखें। खाना खाने से पहले, साफ़ पानी पीने से पहले भी दोबारा साबुन के साथ अपने हाथ धोएं। इसके साथ साथ वो एक दूसरे के साथ फासले पर बैठ के कटाई का अमल शुरू करें। पहले एक ही जगह से कटाई का अमल शुरू होता था, अब कम से कम 10 फीट का फासला रखें ताकि कटाई के अमल को बेहतर तरीके से किया जा सके और इस वबा से भी बचा जा सके। क्योंकि अगर हमारी गंदम जो है ये खुदा ना खास्ता घरों में नहीं पहुँचती तो अनाज घरों में नहीं पहुँचेगा, जिसकी वजह से हमारी मुल्क की मईशत जो है वो मज़ीद मुतासर होगी। तो इसके लिए हमारे मालकान को, जो ज़मीनों के मालकान हैं, उनको मुलाजमीन का साथ देना होगा और मुलाजमीन को कटाई का अमल शुरू करने से पहले बाकायदा तौर पर उनको एक ट्रेनिंग देनी चाहिए, जिसमें उनको बताया जाए कि आपने इस तरीके से जो है वो कटाई का अमल जो है वो शुरू करना है। तो इसके लिए तमाम स्टूडेंट्स जो ओरिएंटल कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, ये अपने अपने इलाके में जितने भी हमारे देहातों के इलाके हैं उनमें तमाम जगहों पे जाके किसानों से मिल के, मुलाजमीन से मिल के उनको आगाही दें, उनमें मास्क तकसीम करें ताकि कटाई का अमल बेहतर तरीके से जो है वो मुकम्मल हो सके और अनाज बेहतर तरीके से घरों में पहुँच सके। अल्लाह ताला करे कि इस वबा का जल्द अज जल्द हमारे मुल्क के पाकिस्तान से, पूरी दुनिया से ख़ात्मा हो जाए। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।